मैं अपने हिसाब से टॉप 10 एसी की ब्रांड्स बताऊंगा, 10 से लेके 1 तक के। अब इसमें बहुत सारी ब्रांड्स कंसिडर्ड भी नहीं है, वो क्यों नहीं है वो मैं एक डिटेल वीडियो अलग से बनाऊंगा, बट लेट्स स्टार्ट इट ऑफ। नंबर 10 पे मैंने रखा है कैरियर को, नंबर 9 पे मैंने रखा है हिटाची को, नंबर 8 पे मैंने रखा है पैनासोनिक, नंबर 7 पे मैंने रखा है वर्लकूल को, नंबर 6 पे रखा है गोदरेज को, नंबर 5 पे रखा है लॉयड को, नंबर 4 पे रखा है ब्लू स्टार को, 3 पे रखा है डाइकिन को, 2 पे रखा है मैंने एक इंडिया के टॉप सेलिंग ब्रांड वोल्टास को, और नंबर 1 पे एलजी को। इसका एक डिटेल वीडियो आप यूट्यूब में देख सकते हैं कि क्यों मैंने ऐसे रेटिंग दी है। थैंक यू।